हेलो गाइज, आज की वीडियो में आपके लेकर आए हैं डिफ़ॉल्ट अलार्म साउंड कैसे सेट करें। तो गाइज वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो गाइज वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज सबसे पहले आपको सेटिंग अपनी ओपन करनी है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको अपने साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन है, इसको ओपन कर लेना है। इसे ओपन करने के बाद आपको नीचे आना है। आपको देख सकते हैं डिफ़ॉल्ट अलार्म साउंड, इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी डिफ़ॉल्ट अलार्म साउंड आ गई। तो गाइस जो से आपको अच्छी लगे उस पर क्लिक करके आप सेट कर लीजिए। तो गाइस मैंने यहाँ पे सेट कर ली। तो गाइस वीडियो से लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।